भाई चेक करो, आईफोन है, ग्लास बिल्कुल खत्म हो रखा है, बिल्कुल खत्म, पूरा टूट फूट रखा है भाई। इसका भी हम लोग ग्लास चेंज कर देंगे क्योंकि हमारे पास है लेजर टेक्नोलॉजी। चेक करो भाई, दिख रहा होगा ग्लास बिल्कुल खत्म है। बिल्कुल सेफ तरीके से इस लेजर मशीन के द्वारा ग्लास निकल जाता है भाई, बिना किसी रिस्क के। और फ़ोन आपका एकदम ब्रांड न्यू बनता है भाई, ब्रांड न्यू। अभी इस पर हम लोग ग्लास डालेंगे, मशीन में पंचिंग करेंगे और बबल फ्री करके फटाफट से कस्टमर को 4 से 5 घंटे का काम हम लोग आधे घंटे में करके दे देंगे भाई। ये होता है टेक्नोलॉजी यूज करने का फ़ायदा भाई। घंटों का काम मिनटों में करते हैं। अगर आपको अपने किसी भी फ़ोन में ग्लास चेंज कराना है तो फटाफट दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करें।